दोस्तों हम इंसानों ने हमेशा स्पेस को एक्सप्लोर करने के अलग अलग तरीके ढूंढने की कोशिश की है और फिलहाल इंसानों का सबसे पसंदीदा ऑब्जेक्ट है चंद्रमा। हमारा भारत हो, अमेरिका हो, रशिया हो या चाइना, सभी दूसरे ग्रहों को टटोलने की पूरी कोशिश में लगे हुए हैं ताकि हमारा वजूद उन ग्रहों पर भी मौजूद हो सके।